देखिए दोस्तों, हमने इस वॉशिंग मशीन को कर दिया था और फिर हमने करने के बाद ये चल नहीं रही थी, तो हमने इसके अपना फिटिंग खोला तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप इसके ऊपर और हम इसको एक बार से अच्छे से कार्बन साफ किया ऊपर के तार को। फ्रेंड्स, आपका यूट्यूब चैनल पे ये हमारे पास सैमसंग की वॉशिंग मशीन है। इसकी जो वो स्प्रिंग मोटर है वो खराब हो गई थी, हमने इसमें नई मोटर डाल दी है। और देखिए हमारा फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं हमने ये वर्लपूल की वॉशिंग मशीन बिल्कुल ठीक कर दी है। और ये देख सकते हैं इसका जो कलसीटर है अच्छी तरीके से घूम रहा है और ये अच्छे तरीके से कपड़ों को वॉश करेगा। ये देख सकते हैं हाथ से रोकने पर भी नहीं रुक रहा है, बिल्कुल ओके वर्क कर रहा है।